Hello, welcome students. In this lecture, we will discuss the basic concept of the redox reaction. And this is the introduction lecture of redox reaction. Pura chapter aa jayega playlist mein. Please dekh lena. Okay, chalo start karte hai redox reaction. Okay, to student, what is redox reaction? So basic terminology we have to understand. So first terminology in the redox reaction that we have to understand, it is oxidation. Okay, so what do you mean by oxidation? See, the name itself suggests redox. So redox is a what? That mixture of reduction and oxidation. It is considered as what? Redox reaction. So student, we must have to understand what is oxidation. So oxidation means what? Always you can say that addition of oxygen and removal of hydrogen and electron is considered as a oxidation. So always remember this. Okay, what is oxidation? Oxidation means what? Addition of oxygen and removal of hydrogen and electron is considered as oxidation. Now second definition we have to understand, that is reduction. Okay, so what do you mean by reduction? Reduction means what? You can simply say the opposite of oxidation. The removal of oxygen and addition of hydrogen and electron is considered as what? Reduction. Okay, understood. So, bhai, oxidation kya hota hai? Oxidation means what? Jo reaction mein oxygen add hota hai. Agar wo nahi ho raha, ya to hydrogen release ho raha hai. Wo bhi nahi ho raha, to electron release ho raha hai. Usko kya kahenge? Oxidation reaction kahenge. And reduction means what? The reaction in which oxygen will release and hydrogen and electron will be added to it. So it is considered as a reduction. Understood? And combinedly, the third terminology is a redox. The redox is a mixture of what? You can say that reduction and oxidation. Both reactions are taking place. It is considered as what? Redox reaction. Okay? Understood? Let's take one example, that H2 plus 1 by 2 O2 gives H2O. So, student, in this reaction, H2 and O2 are our reactants. So, in most of the cases, reactants will undergo oxidation and reduction reaction. Okay, so now H2 is there. So, see, H2 is converting into H2O. So, which new element added to it? आप देख सकते हो इधर ऑक्सीजन एक नया आ गया, तो इट मींस H2 में क्या ऐड हो रहा है? ऑक्सीजन. सो H2 विल अंडरगो व्हाट? ऑक्सीडेशन, बिकॉज़ एडिशन ऑफ ऑक्सीजन इज कंसीडर्ड एज व्हाट? ऑक्सीडेशन. नाउ हियर सी, O2 इज कन्वर्टिंग इनटू H2O. तो हियर यू कैन से दैट न्यू फ्रॉम O2 H2O इज देयर, सो न्यू एलिमेंट इज व्हाट? हाइड्रोजन. तो हाइड्रोजन इज एडेड, सो दिस रिएक्शन इज कंसीडर्ड एज व्हाट? रिडक्शन. तो हियर सिंपली यू कैन से दैट H2 इज अंडरगोइंग ऑक्सीडेशन एंड हियर आल्सो यू कैन से दैट O2 इज अंडरगोइंग रिडक्शन. इज इट क्लियर? ओके, नाउ अनदर एग्जांपल वी आर डिस्कसिंग, लाइक Mg प्लस 1/2 O2 gives MgO. There simply you can say that Mg is converting into what? MgO. So which new element added? Oxygen. So it is considered as what? Oxidation. Student, always remember, whenever oxidation will take place, reduction will must take place. Clear? Hoga hi hoga reduction. So Mg is undergoing oxidation, so O2 will undergo what? Reduction. Okay, ye kyun O2 ka reduction ho raha hai, ye aap oxidation number padhoge tab aapko pata chal jayega. Clear? Okay, now next one, next example we are taking, that is S plus O2 gives SO2. Aap bhi kar sakte ho, chalo karo bhai, kon aayega oxidation, kon aayega reduction, aap bata sakte ho. Bhai, sulfur mein se kya ban raha hai? SO2. It means sulfur is undergoing what? Oxidation, and O2 is converting into SO2, so it is considered as what? Reduction. So O2 will undergo reduction and S will undergo what? Oxidation. Clear? Okay, chalo ek dusra example lete. Na plus 1/2 Cl2 gives NaCl. So student, isme koi bhi hydrogen and oxygen involved nahi hai. तो रिएक्शन जिसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन इन्वॉल्व नहीं हो रहे हैं उसको क्या करेंगे? तो उसमें आप देख सकते हो, अगर आयनिक कंपाउंड आया, कुछ भी आया, तो उसका प्रोडक्ट का आयनाइजेशन कर दो.
प्रोडक्ट का आयनाइजेशन करोगे तो आपको मिलेगा Na प्लस एंड Cl माइनस। तो आप देख सकते हो Na से Na प्लस, तो भाई Na से Na प्लस कब बनेगा? व्हेन एनी स्पीसी विल लूज इलेक्ट्रॉन, एट दैट टाइम ओनली इट विल अक्वायर पॉजिटिव चार्ज। तो जब कोई भी भाई इलेक्ट्रॉन लूज करेगा तभी पॉजिटिव चार्ज अक्वायर करेगा, इट मीन लूजिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन। भाई दोस्तों हम उसे क्या कहते हैं? ऑक्सीडेशन कहते हैं। तो हमारा Na का क्या होगा इधर? ऑक्सीडेशन होगा भाई, Na का क्या होगा? ऑक्सीडेशन। अभी Cl2 है तो Cl में से क्या बन रहा है? Cl माइनस। कब बनेगा? इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो Cl का क्या होगा दोस्तों? रिडक्शन होगा। दूसरा एग्जाम्पल भी देखते हैं, डोंट वरी। ओके क्लियर, चलो अभी दूसरे एग्जाम्पल देखते हैं। अभी इधर जैसे आपको ऐसे दिया है, जैसे Mg प्लस Cl2 गिव्स Mg Cl2। ओके आपको ऐसा दिया है तो क्या करोगे भाई? Mg Cl2 का आयनाइजेशन करोगे, आपको पता है Mg प्लस 2 एंड 2 Cl माइनस। तो Mg में से क्या बन रहा है? Mg प्लस 2, इट मीन्स दो इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है तो उसका क्या होगा भाई? ऑक्सीडेशन होगा। Cl2 में से क्या बन रहा है? Cl- तो उसका क्या होगा? रिडक्शन। तो यू कैन से दैट Cl2 विल अंडरगो रिडक्शन एंड Mg विल अंडरगो ऑक्सीडेशन। ओके है एकदम आसान। चलो एक दूसरा रिएक्शन देख लेते हैं, Al प्लस Fe2O3 गिव्स Al2O3 प्लस Fe। ओके आपको अब मुझे बताना किसका ऑक्सीडेशन किसका रिडक्शन। ओके क्लियर, तो चलो भाई Al इज कन्वर्टिंग इन टू Al2O3, यू कैन सिंपली से दैट ऑक्सीजन एडेड, तो दिस रिएक्शन इज कंसिडर एज वॉट? ऑक्सीडेशन। नाउ Fe2O3 इज देयर, फ्रॉम Fe2O3 इट इज कन्वर्टिंग इन टू Fe, तो यू कैन से दैट इट इज अंडर गोइंग वॉट? रिडक्शन। तो जिसमें भी ऑक्सीडेशन रिडक्शन हो रहा है तो ये सबको क्या कहेंगे? रेडॉक्स रिएक्शन। तो बच्चों इधर हमने जितने भी एग्जाम्पल देखे वो हमारे किसके थे? रेडॉक्स रिएक्शन के थे। अभी मुझे ये आपको ऐसे क्वेश्चन पूछेंगे, ये रेडॉक्स रिएक्शन है कि नहीं ये बताओ, तो आधा आपको ये चैप्टर में समझ में आ जाएगा ये वीडियो के अंदर, एंड दूसरा मैं वीडियो बनाऊंगा लास्ट में इंपॉर्टेंट टॉपिक ऑक्सीडेशन नंबर के बाद, तो वो तीसरे वीडियो में भी आपको ये आराम से समझ में आ जाएगा। इज इट क्लियर? ओके चलो अभी बात करते हैं, जैसे NaOH एंड HCl। ओके NaOH एंड HCl की बात करें तो भाई क्या बनेगा? NaCl एंड H2O बनेगा। क्लियर, तो ये रिएक्शन में NaOH में से HCl हम आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे, तो चलो इसको आयनाइजेशन कर देते, क्या बनेगा? Na प्लस OH माइनस। इधर भी क्या बनेगा? H प्लस Cl माइनस। इधर भी क्या बनेगा? Na प्लस Cl माइनस। इधर भी क्या बनेगा? H प्लस OH माइनस। तो आप देखो Na प्लस से जाओगे Na प्लस ही बन रहा है, Na प्लस से Na प्लस, इट मीन्स कोई भी इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन लूज नहीं कर रहा। OH माइनस से भी जाओ OH माइनस ही बन रहा है, कुछ नहीं हो रहा। H प्लस से H प्लस एंड Cl माइनस से Cl माइनस, इट मीन्स इसमें ना तो ऑक्सीडेशन हो रहा है ना तो रिडक्शन हो रहा है, तो ये हमारा रेडॉक्स रिएक्शन नहीं है। क्लियर, ये हमारा रेडॉक्स रिएक्शन नहीं है। इज इट क्लियर बच्चों? ओके पता चल गया। ऐसे आप फाइंड कर सकते हो किसका ऑक्सीडेशन हो रहा है किसका क्या हो रहा है? रिडक्शन हो रहा है। अभी एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी सीख रहे हैं, एंड दैट टर्मिनोलॉजी इज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। दैट इज ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, उसे हम ऑक्सीडेंट भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ऑक्सीडेंट। तो बच्चों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या होता है? तो एजेंट का काम क्या होता है? क्लियर, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, लोन एजेंट आपको लोन देगा। क्लियर, तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट क्या करेगा भाई? ऑक्सीडेशन करते हैं, दूसरों का क्या करते हैं? ऑक्सीडेशन करते हैं। आई कैन राइट हियर दैट दे आर डूइंग ऑक्सीडेशन ऑफ अदर्स बट सेल्फ रिड्यूस्ड। दूसरों का ऑक्सीडेशन करते हैं बट खुद का क्या करेंगे? रिडक्शन करेंगे। इट मीन्स खुद का रिडक्शन करेंगे तो ऑक्सीजन को क्या करेंगे? रिमूव करेंगे, एंड हाइड्रोजन एंड इलेक्ट्रॉन को क्या करेंगे? गेन करेंगे। समझ में आ गया, उसको ऑक्सीडाइजिंग एजेंट बोलते हैं। नाउ नेक्स्ट वन इज अ रिड्यूसिंग एजेंट। तो बच्चों रिड्यूसिंग एजेंट को हम रिडक्टेंट भी बुलाएंगे। तो रिडक्टेंट क्या होता है? तो आप कह सकते हो कि भाई जो दूसरों का क्या करेगा? रिडक्शन। तो यू कैन सिंपली राइट दैट रिडक्शन ऑफ अदर्स बट सेल्फ ऑक्सीडाइज्ड, इट इज कंसिडर एज वॉट? रिड्यूसिंग एजेंट और रिडक्टेंट। उस खुद का ऑक्सीडेशन करेगा तो एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन एंड रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन। तो बच्चों आपको ऐसे क्वेश्चन भी आ सकते हैं कि ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन होगा, रिड्यूसिंग एजेंट कौन होगा। तो अभी आप कह सकते हो, आप एक ट्रिक रख लो,
कि भाई जिसका रिडक्शन हो रहा है वो हमारा क्या हो जाएगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। इट मीन्स जो ऑक्सीजन लूज कर रहा है, हाइड्रोजन गेन कर रहा है, इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है, आप ये कह सकते हो जिसका भी रिडक्शन हो रहा है उसका क्या, उसको क्या बोलेंगे, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। एंड जिसका भी ऑक्सीडेशन हो रहा है उसको हम क्या बोलेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट बोलेंगे। क्लियर, समझ लिया, एकदम आसान है, उसको हम क्या बोलेंगे, रिड्यूसिंग एजेंट। इज इट क्लियर, कोई डाउट इसके अंदर? ओके, चलो तो इसके एग्जांपल देखते हैं। तो अभी बच्चों आपने समझ लिया कि भाई ऐसे ही भी आप ट्रिक याद रख सकते हो कि जो रिडक्शन हो रहा है जिसका, वो हमारा क्या होगा, ऑक्सीडेंट, इट मींस ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होगा। एंड जिसका ऑक्सीडेशन हो रहा है वो हमारा क्या हो जाएगा, रिडक्टेंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, रिडक्टेंट हो जाएगा। क्लियर, ओके, चलो तो फिर उसको फिर से एग्जांपल के फॉर्म में देखते हैं। तो दोस्तों ये केस के अंदर, ये रिएक्शन के अंदर Mg का ऑक्सीडेशन हो रहा था, तो वो हमारा क्या हो जाएगा, रिड्यूसिंग एजेंट। तो हमारा रिड्यूसिंग एजेंट कौन हो जाएगा, Mg, और हमारा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कौन हो जाएगा, Cl। क्लियर बच्चों, समझ में आ गया? ओके, Al जो है भाई उसका ऑक्सीडेशन हो रहा है तो वो हमारा क्या हो गया, रिड्यूसिंग एजेंट। एंड रिडक्शन हमारा Fe2O3 का रिडक्शन हो रहा है तो वो हमारा क्या हो गया, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्लियर, समझ में आ गया है, एकदम आसान। अभी ये केस में आप मुझे बता सकते हो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट एंड रिड्यूसिंग एजेंट कौन है? यस, कि भाई H2 हमारा क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट, एंड O2 हमारा क्या होगा, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। इधर क्या होगा, Mg रिड्यूसिंग, O2 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, सल्फर रिड्यूसिंग एजेंट, O2 ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। है ना बच्चों, आसान एकदम। क्लियर, आप आराम से कर सकते हो। क्लियर, तो भाई इंट्रोडक्शन लेक्चर में आपने ये सीखा कि किसको ऑक्सीडेशन कहते हैं, किसको रिडक्शन कहते हैं, रेडॉक्स रिएक्शन कैसे कहते हैं, किसे कहते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, रिड्यूसिंग एजेंट आपने फाइंड किया। क्लियर, ओके, इतना खाली पता होना चाहिए, बेसिक सब करवा दूंगा ये चैप्टर के अंदर, टेंशन मत लेना, बट खाली पहले ये बेसिक टर्मिनोलॉजी सीख लेना, किसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट कहते हैं, किसे रिड्यूसिंग एजेंट कहते हैं, कैसे फाइंड करते हैं रेडॉक्स रिएक्शन, कैसे फाइंड करते हैं रेडॉक्स रिएक्शन है कि नहीं। क्लियर, ओके बच्चों, ठीक है, थैंक यू।